लेट अस कंटिन्यू द लेसन लेसन नंबर 6 इवान राइस एंड ऑनरेबल पेज नंबर 86 फिफ्थ पैराग्राफ लेट अस कंटिन्यू द लेसन पेज नंबर 86 फिफ्थ पैराग्राफ A quarter of an hour later, they found the Reverend S. McCleary securely bound and gagged in his study in Broad Street. He had been there, he said, since 8:15 a.m. when two men had called and so actual McCleary where? We can see him. A quarter of an hour later, they found Reverend S. McCleary securely bound and gagged in his study. In Broad Street के अपने study में study room में उसको बांध करके रख रखा था. He had been there, he had since 8:15 a.m. सुबह से लेकर उसको किसी ने kidnap करके वहाँ बंद कर ली. And when two men had called and Enquiries in Newbury throughout the afternoon produced nothing. Nothing at all. And by tea time, everyone in the prison knew what had happened. It had not been Evans impersonating McCleary who had walked out. It had been Evans. Jo McCleary ka room mein khoon baha ke nikalne wala aadmi was not McCleary and actually it was Evans. Impersonating McCleary who had stayed in और अंदर जो भी रहा वही उसी को जो अभी लेके जा रहे and he is actually Evans. The fish and the chips were delicious. बस बीच में कुछ बात हो गया वो अपने आप समझाना है the fish and the chips were delicious and after a gentle stroll round the central of Chipping Norton Evans decided to return to the hotel and have an early night. The point is that Evan went to the hotel. Which hotel? Chipping Knot. खाना वगैरह खा के थोड़ा घूमने निकले अब वापस जाने का टाइम आ गया तो he decided to return to the hotel and have an early night. जल्दी जाके सो जाए ये smart knew and concealed the wreckage of his closely cropped hair. उसने अपना कैप के अंदर बाल को छिपा के and he kept it on as he walked up to the reception desk of the Golden Lion. वो चलते चलते अपना Golden Lion होटल में चला गया It would take a good while for his hair to regain its former glories. Cutting वगैरह करा दी अब उसका बाल पहले वाला स्थिति में पहुँचने के लिए it will take time. But what the hell did that matter? He was out again, wasn't he? A bit of bad luck that when Jackson had pinched his scissors, for it had meant a long and tricky operation with his only razor blade the previous night. But he had had his good luck too. Just think, एक दिन पहले बोला था क्या पढ़ाने के लिए तब उसने वो बोला था सर तो यही मेरा लक्की चीज़ है तो रहने दो वो बात अभी बात आ गई Just think if Jackson had made him take his bobble hat off. मान लो उसने उसको ज़बरदस्ती उसको ऊनी टॉप को हटाने के लिए कह दिया होता दैट रियली हैड बीन ए क्लोज कॉल क्लोज कॉल मीन्स ऑलमोस्ट अ डिजास्टर विनाशी विनाश हो जाता स्टिल ओल्ड जैक्सन वॉज नॉट सच ए बैड फेलो अगर वो ज़बरदस्ती उसको कैप हटाने के लिए कह देता तो प्रॉब्लम हो जाता लेकिन बच गया जैक्सन भी नहीं सोचा कि मैं फालतू क्यों लड़ूं सो द थिंग्स गोन लाइक दैट
One of the worst things so funny really had been the beard. सबसे मज़ेदार चीज़ वही था उनकी दाढ़ी. He had always been allergic to sticking plaster. And even now his chin was irritatingly sore and red. दाढ़ी वही मेन चीज़. ऐसा चीज़ें लगाने से उसको इरिटेशन होता है, स्किन एलर्जी का प्रॉब्लम है. एंड इवन नाउ हिज चिन वॉज इरिटेटिंग सोर एंड रेड. अब उसका चिन इतना इरिटेट करने लगा, चीसिंग करने लगा, सताने लगा पेनफुल तरीका से, घाव बनने का तरीका से वो परेशान हो लगा. द रिसेप्शनिस्ट वॉज द सेम गर्ल हु हैड ब्लॉक्ड हिम इन, सॉरी बुकड हिम इन. जब वो होटल बुक करने आया तो रिसेप्शनिस्ट जो थी वो नहीं था जब वापस आ गई ये घूम फिर के. बट द चेंज वॉज डेफिनेटली फॉर ए बेटर. चलो अच्छा है, दूसरा निकला है इसलिए तो ज़्यादा कोई प्रॉब्लम भी नहीं है. As he collected his key, he gave her his best smile. जैसे होटल वाला बुक करने वाला बाहर जाते हैं की वहाँ छोड़ के जा सकते हैं जाना चाहें तो, कुछ लोग साथ लेके जाते हैं, कुछ लोग छोड़ के जाते हैं. As he collected his key, he gave her his best smile. जैसे वो की लेने गया तो वो रिसेप्शनिस्ट को देख के मुस्कुराने लगा. Told her he would not be bothering with the breakfast. उससे ये कहा कि मुझे ब्रेकफास्ट का ज़रूरत नहीं है. Ordered the daily express. लेकिन अखबार जल्दी देने के लिए बोला. And asked for an early morning call at 6:45 को जगाने के लिए भी कह दी. Tomorrow was going to be another busy day. क्योंकि कल थोड़ा बिजी रहेगा इसलिए जल्दी जगा देना मुझे, ये कह दिया. He wished softly to himself as he walked up the broad stairs. सीढ़ियाँ चढ़ के बड़े आराम से सीटी बजा के जा रहे थे. He would sort of liked the idea of being dressed up as a minister, dog collar and evening, everything. उसने सोचा थोड़ा अच्छा कपड़े पहन के जाए. यह मिनिस्टर का मतलब किसी पादरी जैसा, चर्च के फादर जैसा कपड़े पहन के जाएं, ऐसा कॉलर भी हो. यह सिटी हैड बीन ए जॉली गुड आइडिया फॉर मैगलेरी टू वेयर टू ब्लैक फ्रंट्स टू कॉलर्स. मैगलेरी भी ऐसा कपड़े पहन के आए थे इसलिए सोचा मैं भी ऐसा कपड़े पहन के जाऊं. बट द टॉप कॉलर इट हैड केप्ट ऑन स्लिपिंग ऑफ द बैक स्टड. And there had been that the panicky moment when McLeary had only just got his hand up to his neck in time to stop the collars springing apart before Stevens. लेकिन जो बाहर का जो कोट था उसका अंदर से उसका स्टड बार बार उतर रहे थे, बटन बटन, तो वो उसको परेशान किया. दे हैड गॉट दैट लिटिल प्रॉब्लम वर्कड आउट ऑल नाइट. दो ये पेन स्टक इन द माउथ वेन एवर द ईविल आई हैड अपीयर्ड एट द पीप होल. पीप होल से देखते समय पेन मुंह में रख के फालतू बैठे रहा तभी भी उन लोगों को तो प्रॉब्लम समझ में आ गया था इसी. बट ऑल दैट फिडलिंग अबाउट अंडर द ब्लैंकेट with the blanket front and the stud at the back of the collar, that had been far more difficult than they had ever bargained for. Fiddling means khilwad, jo bhi kiya wo mehenga pad gaya abhi. Everything else had been gone beautifully smoothly. In the car he would found everything दे हैड प्रोमिस रिम. उन लोगों ने जो प्रोमिस किया था वो पूरा चीज़ उस गाड़ी में मिला. सोप एंड वाटर, क्लोथ, द मैप, यस द मैप ऑफ कोर्स,
कपड़े भी मिला, मैप भी मिला, सभी उसी का अंदर था। द ऑर्डन सर्वे मैप ऑफ ऑक्सफोर्ड शहर, ऑक्सफोर्ड शहर का सर्वे मैप भी रखा था, इसलिए वो भागने में सक्षम हो गए। ही हैड गॉट सम गुड फ्रेंड्स, उसके अच्छे दोस्त भी है उसको मदद करने वाले हर पल में हर कोने में। एंड सम वेरी क्लवर फ्रेंड्स, क्राइश, वो भी बड़े दिमाग वाले दोस्त। ही अनलॉक्ड हिज बेडरूम डोर एंड क्लोज्ड इट क्वाइटली बिहाइंड हिम, वो होटल के कमरे में जाके अंदर से खोल के अंदर से बंद करने का कोशिश किया। एंड देन स्टूड फ्रोजन टू द स्पॉट लाइक ए मैन हु हैज जस्ट कॉट ए ग्लिम्स ऑफ द गॉर्गन, लेकिन वहाँ क्या दृश्य देखा पूछने लायक है। कौन थे वहाँ? ही वॉज ए गॉर्गन, ये ग्रीक मॉन्स्टर हु चेंज्ड एवरीवन हु लुक्ड एट हर इनटू स्टोन। अपने तरफ देखने वाले को चौंकाने वाले एक फिगर सामने देखा। सिटिंग ऑन द नैरो बेड वॉज द वेरी लास्ट मैन इन द वर्ल्ड दैट इवांस हैड एक्सपेक्टेड, वहाँ वो आदमी बैठ रहा था जिसके बारे में वो सोचा एंड और वांटेड टू सी और मिलना भी चाहते थे। इट इज़ नॉट वर्थ ट्राइंग एनी थिंग, सेड द गवर्नर क्वाइटली। आस इवान्स आइस डार्टेड डेस्परेटली अराउंड द रूम, इवान्स कमरे में तलाश करते समय, ढूंढते समय, देखते समय गवर्नर ने बोला, भाई कोई फायदा नहीं है, अब तो पकड़ में आ गया तो। आई हैव गुड मैन ऑल अराउंड द प्लेस, चारों तरफ होटल घेर रखा है। वेल देयर वर ओनली टू, द ब्लोंड गर्ल इन रिसेप्शन वॉज रादर स्वीट, देयर वेर ओनली टू रियली, बट इवान्स डिड नॉट नो दैट, दो जने थे लेकिन उस पर भी इवान्स ने ध्यान नहीं दिया। ही लेट द वर्ड्स सिंग इन, शब्द को सुन के वो थोड़ा परेशान हो गए, गहराई में सोचने लगा। वीमेन टू, डिडेंट यू थिंक द ब्लोंड गर्ल इन रिसेप्शन वॉज रादर स्वीट, अब की बार जो अंदर आते समय तूने दूसरा रिसेप्शनिस्ट को देखा था ना, एंड इट वॉज माई प्लान, आई पर्सनली चेंज द फर्स्ट वन एंड ब्रॉट हर, शी इज़ ए पुलिस ऑफिसर, जो तुम रिसेप्शनिस्ट को देखा है ना वो और कोई नहीं, अपने ही आदमी है, तुम तो दो ही जने को देखा होगा, लेकिन ऑल अराउंड द होटल देर आर माई मैन। And Ivan was visibly shaken. Ivan shake them choke. He sat down slowly in the only chair the small room could offer and held his head between his hand. Kya kare? Baitha. Sir jhuka ke. For several minutes there was utter silence. Kuch der tak kisi ne kuch bole nahi. Finally he spoke. It was that bloody correction slip I suppose. पता है तुम किस चीज़ से पकड़ा गया? तुम जो करेक्शन स्लिप दे के गया ना, वही चीज़ तुम्हें फंसा दिया। आप बोलो। वेल द गवर्नर फेल्ड टू मास्क द डीप सैटिस्फैक्शन इन हिज वॉइस। There are a few people who know a little German. कुछ लोग इधर भी है जर्मन जानने वाले। Slowly, very slowly, Ivan relaxed. He was beaten and he knew it. तो पता पड़ गया, पकड़ा गया, अब कोई फायदा नहीं। He sat up at last and managed to smile ruefully. अब वो थोड़ा मुस्कुराने लगा। Ruefully means with regret, पश्चाताप के साथ वो स्माइल करने लगा। यू नो इट वॉज नॉट रियली ए मिस्टेक, यू सी वी हैड नॉट बीन एबल टू फिक्स अप एनी होटल बट वी कुड हैव वर्कड दैट सम अदर वे, हम किसी होटल का
तलाशी करके या फिर आइडिया लगा के नहीं आ पाए, लेकिन हमने दूसरा तरीका इस्तेमाल किया। द रियली इम्पॉर्टेंट थिंग वॉज फॉर द फोन टू रिंग जस्ट बिफोर द एग्ज़ाम फिनिश्ड। परीक्षा ख़त्म होने के तुरंत पहले जो फोन कॉल आया था ना, वहाँ से हमें डाउट होने लग गया था। टू गेट एवरी वन आउट ऑफ द वे फॉर ए कपल ऑफ मिनट्स, सभी बाहर आ जाओ 2 मिनट के लिए, तभी हमें शक था। सो वी हैड टू नो एग्जैक्टली व्हेन द एग्ज़ाम स्टार्टेड, डिडेंट हम टाइम तो देखा एग्ज़ाम कब हुआ था स्टार्ट। अनलाइक ए फूल आई प्रेजेंटेड यू विथ दैट लिटिल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन ए प्लेट। तो मैंने वो इन्फॉर्मेशन तुम्हें यूं सिंपली दिया था। वेल समबडी डिड सो यू सी सर दैट करेक्शन स्लिप किल्ड टू लिटिल बर्ड्स विद ए सिंगल स्टोन। अब समझ में आ गया सर, वो करेक्शन स्लिप की वजह से मैं पकड़ा गया। एंड डिडंट यू द नेम ऑफ द होटल फॉर मी एंड द एग्जैक्ट टाइम द एग्जाम स्टार्टेड फॉर एवर। होटल का नाम और एग्जाम स्टार्ट होने का टाइम उस पर्चे से मुझे पता पड़ गए। उसी को मद्देनजर रखते हुए हमारा इन्वेस्टिगेशन जारी रखा। द गवर्नर नॉडेड, इट इज़ प्रेटी कॉमन वर्ड। गुड जॉब, इट इज़ प्रेटी कॉमन सर। और आई हार्ड नेवर हैव नोन वेयर टू कम टू, वुड आई? नाइस नेम दो, जूम गोल्डन लिवन। एंड हाउ डू यू नो विच गोल्डन लायन इट वॉज? देर इज हंड्रेड्स ऑफ द, बहुत सारे होटल तो यह है। इधर गोल्डन लायन के नाम से यही होटल है, आपको कैसा पता पड़ गया? सेम आस यू एंड इंडेक्स नंबर 313, करेक्शन स्लिप भी था ना, इंडेक्स नंबर 313 लिखो, सेंटर नंबर 271। इन्विजिलेटर ने समझाया था ना, जो इन्विजिलेटर बन के आया था उन्होंने तुम्हें समझाया था ना, ऐसे ऐसे रिमेंबर सिक्स फिगर्स। एंड इफ यू टेक एन ऑर्डन सर्वे मैप ऑफ ऑक्सफोर्ड शहर यू फाइंड दैट द सिक्स फिगर रेफरेंसेस 313 271 लैंड्स योर बैंग इन द मिडिल ऑफ चिपिंग नॉटन। कोई भी उसको कंपेयर करके देखे, ये चिपिंग नॉटन का एरिया। यस यू आर राइट, वी हैड ओपन, यू हैड रन ऑफ द न्यूबरी। हमको पता पड़ गया तुम न्यूबरी की ओर भाग रहे। वी डिड वेल, दैट इज समथिंग आई सपोज। दैट क्वेश्चन पेपर इवांस, कुड यू रियली अंडरस्टैंड दैट ऑल जर्मन? आई कुड हार्डली। उसमें जो लिखा हुआ जर्मन तुम समझते हो क्या? मैं तो नहीं समझता। नो ऑफकोर्स आई कुड नॉट, आई नो रफली वॉट इट वॉज ऑल अबाउट। थोड़ा थोड़ा आता था, बट वी जस्ट ऑप्टेड इट एंड थ्रो ए फ्यू स्पैनिश इन द वर्क्स। उसी को मद्देनजर रखते हुए हमने कुछ डायलॉग मारा, यू नो सॉर्ट ऑफ मडल एवरीडे एवरीबडी ए बिट। मडल मीन्स कन्फ्यूशन, लोगों को कन्फ्यूशन होने की बात आप समझते हो ना। द गवर्नर स्टूड अप, टेल मी वन थिंग बिफोर वी गो। चलो टाइम आ गया। How on earth did you get all that blood to pour over your head? एक बात बता दो, तूने उस खून का व्यवस्था कैसा किया? Ivan suddenly looked a little happier. Clever sir, very clever. There was how to get a couple of pins of blood into a cell. अब ये सोच रहे होंगे ना, ये सेल में खून कैसे लाया? When there is none there to start off with, and whenever and when the invigilator, shall we say, gets searched before come in, वहाँ से शुरू करें। आपको याद होगा इन्विजिलेटर को तो आपने चेक किया था। यू कैन वेल आस्क अबाउट दैट एंड आई डोंट नो इफ आई वॉन्ट टू टेल यू, आफ्टर ऑल आई मेट वॉन्ट टू यूज दैट पर्टिकुलर। एनीथिंग टू डू विथ ए लिटिल रबर रिंग फॉर पायल्स। इतना तो सोचो ना, पायल का बीमारी वाला एक रबर रिंग से सक्सेस होता है, वो काम आते नहीं, आपने उसको ध्यान नहीं दिया। एंड मस्ट हैव बीन ए ट्रिकी जॉब स्टिकिंग ए कपल ऑफ पिंस।
और इसको किस तरह से स्टिकी बनाना है ये भी मैं अच्छी तरह जानता हूँ। नो यू हैव गॉट इट रॉन्ग सर, नो प्रॉब्लम अबाउट दैट, दैट इज द क्लोटिंग यू सी, वो क्लोटिंग कैसा हो गया यही बात है ना, दैट इज ए बिग ट्रबल, वी गॉट द ब्लड इजी इनफ, हमें आराम से मिला खून, पिक्स ब्लड, ये सुअर का ब्लड था एंड इट वॉज फ्रॉम द स्लॉटर्स ऑफ किंडलिंगटन, हम इसको किंडलिंगटन से किसी स्लॉटर हाउस से कलेक्ट किया जहाँ जानवर को मारता है, एंड बट टू स्टॉप इट क्लॉटिंग यू हैव गॉट टू मिक्स योर एक्चुअल ब्लड, उसको क्लॉटिंग नहीं होने के लिए आपको अपना नॉर्मल ब्लड को मिक्स करना पड़ेगा विद 1/10 ऑफ इट्स ओन वॉल्यूम ऑफ 3.8% ट्राइसोडियम साइट्रेट, उसी के अंदर इतना मात्रा में ट्राइसोडियम साइट्रेट, कुछ लोग सिट्रेट भी कहते हैं, तो मिला दे। डिडन्ट नो दैट, आपको पता था क्या सर ऐसा होता है? द गवर्नर शुक हिज हेड इन ए टोकन ऑफ रिलक्टेंट एडमिरेशन, वी लर्न समथिंग न्यू एवरी डे, मुझे तो वैसे तो पता नहीं था, अब तो पता हो गया, नए नए चीज़ रोज रोज सीखने को तो मिलता तो है ही, मैं लाड मेरे बच्चे, इवन हार्ड नो शो ऑफ रेसिस्टेंस एंड साइड बाई साइड द टू मैन वॉकड स्लोली डाउन द स्टेज, अब कोई गुंजाइश तो ही नहीं बचने का, धीरे धीरे दोनों नीचे उतर गए। इवान्स मेड टू शो ऑफ रेसिस्टेंस एंड साइड बाई साइड द टू मैन वॉकड स्लोली डाउन द स्टेज, टेल मी इवान्स हाउ डिड यू मैनेज अ प्लान टू ऑल दिस बिजनेस, यू हैव नो विजिटर्स, हाँ और बताओ भाई तुम्हारा कोई विजिटर्स नहीं था, तुम पूरा कैसे एडजस्ट किया? आई हैव सीन टू दैट, यू हैव हैड नो लेटर्स, आई हैव गुड लॉट्स ऑफ फ्रेंड्स दो, वॉट इज दैट सपोज टू मीन, हाँ मैं जानता हूँ मेरे नाम पर कोई लेटर तो आया नहीं था, इसलिए आपको भी पता नहीं क्या होगा, क्योंकि जो भी लेटर जेल में आते हैं वो तो पढ़ के देखने के बाद भी उस आदमी तक पहुँचाते हैं। मी जर्मन टीचर फॉर ए स्टार्ट, बताओ आइडिया मुझे कहाँ से मिला, मुझे जर्मन पढ़ाने के लिए टीचर आए थे ना, ट्यूटर आए थे ना, स्टार्टिंग में ही वहाँ से शुरू करो, वही तो हमारा प्लान था। यू मीन बट ही वॉज फ्रॉम द टेक्निकल कॉलेज, लेकिन वो टेक्निकल कॉलेज का था तो? यस इवान्स वॉज ऑलमोस्ट एंजॉइंग इट ऑल, योर चेकअप ऑन हिम सर, आपने अंधा सा उसको छोड़ दिया, टीचर समझ गए उसका चेकिंग नहीं किया वो आपने, एंड गॉड ऑल माई टी देर इज़ फार मोर गोइंग ऑन दैन आई, अरे बाप रे मैं जो सोचा उससे भी बढ़कर बातें चल रहे, ऑलवेज विल बी सर, हाँ सर, सो एवरीथिंग रेडी आस्क्ड द गवर्नर आज दे स्टूड बाई द रिसेप्शन डेस्क, एंड द वैन इज आउट द फ्रंट सर, सेड द प्रिटी ब्लोंड रिसेप्शनिस्ट, इवान्स विंग्ड एट हर, वहाँ आया रिसेप्शनिस्ट को देखा वो उसको आंख मारा, एंड शी विंग्ड बैक एट हिम, उसने उसको भी आंख मारा, एंड इट ऑलमोस्ट मेड इज डे, एंड ए साइलेंट प्रिजन ऑफिसर हैंडकफ्ड द रिकैप्चर्ड इवान, एक प्रिजन ऑफिसर ने उसको हथकड़ी पहनाया, हैंडकफ्ड ने हथकड़ी पहनाना, एंड टुगेदर द टू मैन क्लैम्पेड ऑकवर्डली इन टू द बैक सीट ऑफ द प्रिजन वैन, वो दोनों वैन का पीछे बैठ गया। सी यू सून इवान्स, इट वॉज ऑलमोस्ट एज़ इफ द गवर्नर वेयर सेइंग फेयरवेल टू एन ओल्ड फ्रेंड आफ्टर ए कॉकटेल पार्टी, एक कॉकटेल पार्टी के बाद किसी को विदा करने के लिए बाय बाय करते, इस तरह से माहौल देखने को मिला। चीयर यू सर, आई वॉज जस्ट वंडरिंग, आई नो योर जर्मन इज प्रेटी गुड सर, आपका जर्मन बहुत अच्छा है सर, बट डू यू नो एनी मोर ऑफ दीज मॉडर्न लैंग्वेजेस, और कुछ जानकारी है क्या सर उस लैंग्वेज के बारे में? नॉट वेरी वेल भाई, इवान सेटल माई सेल्फ हिम सेल्फ ऑन द बैक सीट एंड ग्रिम्ड हैप्पीली, नथिंग रियली, आई जस्ट अपियर्ड टू नोटिस दैट यू हैव गॉट सम ओ लेवल इटालियन क्लासेस कमिंग अप नेक्स्ट सेप्टेम्बर सर, और कोई इटालियन एग्जामिनेशन आ रहे क्या सर आपकी बार? Perhaps you won't be with us next September 1.
होता है तो भी क्या फ़ायदा है, तो हमारे साथ होगा ही नहीं उस टाइम। जेम्स रॉड्रिग्स इवांस अपीयर्ड टू पॉन्डर द गवर्नर्स वर्ड डीपली, उनको वो शब्द थोड़ा सीरियसली लेना पड़ा। नो परहैप्स आई वॉन्ट दस ही सेड, हाँ सर हो सकता है मैं नहीं हूँ उस टाइम। आज द प्रसन्न, अब खुद को सोचना है तो इवान कहाँ होगा, क्योंकि उस टाइम ओ लेवल एग्ज़ाम देने के लिए या कोई इटालियन एग्ज़ाम देने के लिए वो यहाँ नहीं रहेगा। इसका मतलब कुछ ना कुछ उसके साथ हो सकता है। यू हैव टू थिंक अबाउट वाट इज़ गोइंग टू हैपन टू हिम। टू आज द प्रसन्न वैन टर्न्ड राइट फ्रॉम चिपिंग नॉर्टन टू द ऑक्सफोर्ड रोड, द हिदर टू साइलेंट प्रसन्न ऑफिसर अनलॉक्ड द हैंडकफ एंड लीन्ड फॉरवर्ड टूवर्ड्स द ड्राइवर, फॉर क्राइस्ट सेक। गेट मोर ऑन आई वॉन्ट मे एकदम लॉन्ग टू फाइंड आउट, वहाँ ले जाके उसका हथकड़ी खोला। वेयर डू यू सस्ट बी मेक फॉर, आस्क्ड द ड्राइवर इन ए ब्रॉड स्कॉटिश एक्सेंट, कहाँ ले जा रहे हो मुझे। हाँ इट इज अबाउट अ न्यूबरी सेलिंग सजेस्टेड इवेंट्स। और इस तरह से ये लेसन यहाँ समाप्त हो गया। इवांस को ले गए वापस, हो जेल में बंद होगा, पता नहीं उसके साथ क्या होगा क्या नहीं होगा। तो यू हैव टू लुक आफ्टर इट, ओके, रीड द लेसन।